फ्रेंड्स, मैं वीर विक्रम सिंह आपके लिए जॉब इन्फॉर्मेशन और करंट अफेयर लेके आता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, सबसे पहले रेड बटन सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए, जिससे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। तो मैं आज जियोग्राफी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर लेके आया हूँ, तो बने रहेगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला। तो मैं शुरू करता हूँ जियोग्राफी करंट अफेयर। जियोग्राफी करंट अफेयर, जियोग्राफी करंट अफेयर। तो फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा स्थलीय ग्रह है। पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन, कौन सा स्थलीय ग्रह है? तो वह है बुध। बुध को हम स्थलीय ग्रह कहते हैं। कौन सा स्थलीय ग्रह है? तो बुध को हम स्थलीय ग्रह कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत कैसा पर्वत है? सेकंड क्वेश्चन है, वह है हिमालय पर्वत कैसा पर्वत है? तो वह है वलित पर्वत। हिमालय पर्वत कैसा पर्वत है? तो वह है वलित पर्वत। सेकंड क्वेश्चन था। थर्ड क्वेश्चन की हम बात करेंगे। तो वह है, थर्ड क्वेश्चन है, दक्षिणी अफ्रीका का उच्चतम बिंदु कौन है? थर्ड क्वेश्चन है, दक्षिणी अफ्रीका का उच्चतम बिंदु कौन है? तो वह है माउंट एकाकगुआ। थर्ड क्वेश्चन है, दक्षिणी अफ्रीका का उच्चतम बिंदु कौन है? तो वह माउंट एकाकगुआ। थर्ड क्वेश्चन था। मैं फोर्थ क्वेश्चन अब ऊपर लिखूंगा इसके बाद। फोर्थ क्वेश्चन की ही बात करें तो फोर्थ क्वेश्चन है, चंद्रमा की सतह का कुल कितना प्रतिशत पृथ्वी से दिखाई देता है? फोर्थ क्वेश्चन है, चंद्रमा की सतह का कुल कितना प्रतिशत पृथ्वी से दिखाई देता है? तो वह दिखाई देता है 59%। 59% दिखाई देता है। फिफ्थ क्वेश्चन की ही बात करें तो फिफ्थ क्वेश्चन है, वह है डोलड्रम पेटी की
सामान्य स्थिति कहाँ होती है। फिफ्थ क्वेश्चन है, डोलड्रम पेटी की सामान्य स्थिति कहाँ होती है? तो वह होती है भूमध्य रेखा के निकट। तो वह होती है भूमध्य रेखा के निकट। डोलड्रम पेटी की सामान्य स्थिति कहाँ होती है? तो वह होती है भूमध्य रेखा के निकट। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में ऊपर लिख रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन है, वह है लोक सभा का अध्यक्ष किसे अपना त्यागपत्र देता है? सिक्स क्वेश्चन है, लोकसभा का अध्यक्ष किसे अपना त्यागपत्र देता है? तो वह देता है लोकसभा उपाध्यक्ष को। लोकसभा उपाध्यक्ष को। सिक्स क्वेश्चन है, लोकसभा का अध्यक्ष किसे अपना त्यागपत्र देता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। सेवेंथ, किस ग्रह को उगता हुआ तारा कहते हैं? किस ग्रह को उगता हुआ तारा कहते हैं? तो कहते हैं शुक्र को उगता हुआ तारा कहते हैं। किस ग्रह को उगता हुआ तारा कहते हैं? तो शुक्र को उगता हुआ तारा कहते हैं। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जियोग्राफी के करंट अफेयर थे मैं आपके लिए लेके आया। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करिए, शेयर करिए और रेड बटन से सब्सक्राइब करिए। थैंक्स, गुड लक।